दोस्तों, एक मोटा आदमी नन्ही बिल्ली को पेड़ से बांधकर उसकी रस्सी खींचने लगता है। बिल्ली दर्द से चिल्लाती है, लेकिन वह आदमी हंसते हुए उसे लटकाकर चला जाता है। तभी एक बंदर आता है, रस्सियां खोलकर उसे बचाता है और उसकी चोट पर पट्टी कर देता है। फिर दोनों मिलकर फल खाते हैं। तभी वही आदमी फिर आता है और नन्ही बिल्ली को मारने की कोशिश करता है। बंदर उसे रोकता है, लेकिन वह खुद घायल हो जाता है। लेकिन तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपनी फैमिली से सच्चा प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बिल्ली तुरंत गोरिल्ला को बुलाती है, जो आते ही उस आदमी को खत्म कर देता है। अब नन्ही बिल्ली और बंदर खुशी से साथ रहने लगते हैं।